गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू अमेजिंग शॉट आ रखे गाइस हम फुल थ्रॉटल बाय सैम पे। और यहाँ पे काफ़ी क्रेजी कलेक्शन खड़ा है आपके पास सुपर बाइक का। वेलकम देख सकते हो दूसरा न्यू मॉडल 14 है Z900 Z800 भाई काफ़ी लेटेस्ट और क्रेजी कलेक्शन लेस डेमिंग बाइक से खड़ा हुआ है। तो भाई क्या करना है पूरी वीडियो का वेट करना, बहुत ही जल्दी आने वाली है पूरी अमेजिंग वीडियो। भाई लोगों को प्यार दिखाने जिस भाई को सुपर बाइक चाहिए यहाँ से लो ना, हम लोग डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कर लेना गाइस। ऐसे अमेजिंग शॉट्स के लिए, ऐसी क्रेजी बाइक्स के लिए लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कर लो। ऐसी बाइक्स अगर आपको भी पसंद है गाइस